सूखी खांसी चल रही है, लंबे समय से चल रही है, समाधान नहीं हुआ, काली मिर्च का पाउडर ले लीजिए और उसी की समान मात्रा में डोरा मिश्री पाउडर ले लीजिए और गाय का बिलोया हुआ देसी घी से उसकी गोलियां बना दीजिए चने के आकार की। दिन को 4 से 5 गोली चूसनी है, तुरंत खांसी से आपको निजात मिल जाएगी, खांसना बंद।